ਆਮ ਖਰਾਟੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਉਸ ਦਾ ਕੋਈ ਰੂਪ ਹੁੰਦਾ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਤੱਕ ਗੱਲ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦੀ ਹੈ? खराटों को वैसे मदर ऑफ ऑल डिजीज, सारी बीमारियों दी माँ कहते हैं, क्योंकि जब हमारी ऑक्सीजन की मात्रा कम होती है तो एकदम से हमारा बीपी शूट करने लग जाता है, हमारे जो डायबिटीज के लिए हम प्रोन हो जाते हैं, हमें मेमोरी लॉस भी होने लग जाता है, हमें टेंशन भी रहने लग जाती है, सारा दिन सुस्ती के कारण हम डिप्रेशन के भी मरीज हो जाते हैं। बहुत सारी बीमारियां हैं जो इसको घर कर लेती है और आखिरी में जब तक पहुंचते हैं तो किडनी लीवर तक को भी ये नहीं छोड़ती